Oh, wow.
Gracias.
हेलो, गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। गुड मॉर्निंग सर। हाँ अभी भी सब लोग ज्वाइन हो रहे हैं? सिर्फ 60 लोग ही ज्वाइन हुए हैं। ओह, लगता उठे नहीं होंगे। सब लोग इधर ही हो के गांव चले गए? नहीं, इधर ही है सर, तो इधर ही है सर, गांव नहीं गया। इधर ही है। लॉकडाउन तो हो गया ना। सर 11th खत्म होने के बाद ब्रेक मिलेगा क्या कि नहीं मिलेगा? ब्रेक के बात कर रहे हो? हाँ सर, मतलब ये 11th और 12th के बीच में जो ब्रेक होता है वो मिलेगा कि नहीं मिलेगा? अच्छा, मिलेगा ना, मिलेगा। मिलेगा मिलेगा। ओके ऐसा नहीं भी मिलेगा तो क्या फर्क पड़ेगा, घर पर ही तो। तभी तक मिलेगा। अरे पहले 11 खत्म तो होने थे। हाँ कल सर, वैसे भी जरूरत घर है पे ब्रेक। छुट्टी है। हाँ, ओके 20 मंथ का एंड वाला खत्म हो जाएगा। सर, ओके। ये मंथ के एंड में तुम्हारा का एग्जाम होगा एक, और उसके बाद खत्म। सर तो एग्जाम होने वाला है। हाँ तो हाँ अच्छा सर, होएगा तो अच्छा है। उसी बारे तुम लोग पढ़ोगे हो ना? किधर पढ़ रहे हो तुम? नेटफ्लिक्स एंड चिल चालू है सब। अरे नहीं सर, सर, आईडी नहीं है बचा सर, कौन अभी पैसा बर्बाद करेगा उसका? भी नहीं है कुछ देखने के लिए। टॉरेंट और आपकी चीज होती है, ऑनलाइन सब कुछ मिला हाँ सही बोले सर। है। ठीक है, 2 मिनट रुकते हैं, सबको ज्वाइन होने देते हैं, फिर शुरू करते हैं।
ओके मेरे ख्याल से इतने लोग हैं जिसको ज्वाइन करना था। यस सर, बताओ लेक्चर। ठीक है, सो पहले सिलेबस ओपन करते हैं। Okay, so we have started with selection. Inside a selection, we have completed our if else and nested if else. We have completed switch case also, and we have seen these two programs. I have uploaded the program on my YouTube channel video. Yes, sir. Okay. Next that we are going to do, we will do this after completing loop part, because we are supposed to use loop and switch case together to create a many driven program. Okay, in this program we are supposed to find the area of rectangle, area of circle, triangle and square using switch case and do while, because we want to do the calculation again and again until the user exits from the program. Okay, if the user wants to calculate area of circle, then he will calculate the area of circle, and after calculation he has the option, or she has the option, to continue the program again to calculate the area of square. Okay, so the user can execute the program n number of times. So to do this program, first we must know how the do while loop works, and based on this we can, with the help of switch case and do while, we can write this program. Okay, so today we are going to start with repetition, iteration, loop. All the three words means the same. Okay, there are three types of loop: for, while and do while. And broadly we classify these loops into two categories, that is entry control and exit control. We will understand what does it mean, what do you mean by entry control and what do you mean by exit control. Okay, then we are going to solve these few programs, like programs to print 1 to 10 using all loops. Then we can use, then we are supposed to understand the difference between entry and exit control loop. Then we are supposed to know what is infinite loop. It is very simple concept. Then after that, we are supposed to solve these programs. Find the GCD. GCD stands for greatest common divisor. Find a palindrome of an entered number. Palindrome is what? Number ka reverse. Number ka reverse, yes. We have to suppose, so for example, if we are entering 1, 2, 3, I mean to say 123, then the output should be 321. Okay. Then find a factorial. Factorial, what do you mean by factorial? What is a factorial? Uska one tak multiply karte rahe. Factorial is a very simple concept in which we are multiplying the number, decreasing it one by one. Okay, for example, suppose if the number is 5, then the factorial of 5 is 5 into 4 into 3 into 2 into 1. Okay, that is 120. Fine. So factorial of 3 is 3 into 2 into 1. That is 6. Then we are supposed to find a prime number. Find a prime number is not a correct question. The question should be to check whether the given number is prime or not. So we are supposed to read a number and to check, and we have to check whether that given number is prime or not. And how do we know whether the given number is prime? How do we know whether the number is a prime number? Anyone? If it divides itself, prime number is a number which is divided by itself and one. That is, in other words, we can say it has only two divisors. Okay, maximum two divisors. Yes, sir. Then we are supposed to find a raised to value b
means we are supposed to calculate a raised to b. Suppose that if a is 5 and b is 2, then 5 raised to 2 is 5 squared. It is 225. We are supposed to find out that. Then last, again, they have entered number 3. It should be number 6. Okay. Enter 5 subjects marks and calculate total and percentage and continue till user enters 5. Okay. So it is depending upon the value again. Find errors and write the output, type of the syntax error, runtime, logical syntax. We will solve the programs and we will understand what these things are. Okay, so our target is to start with our for, while, and do while. First thing that we are going to cover is for loop. After that, we will be dealing with while and do while. While and do while loop are very much similar. Okay, so let us start for loop. I have prepared notes. I will share the notes as well as I will share the video. In this, there are a few programs, few questions you can for our understanding. And also, there are few more notes if you want to refer. Okay. So I have collected 2-3 notes. I have also attached the notes of the switch case. Okay. We have directly seen the example of switch case. We haven't seen the theory part. So this is our theory part of switch case. So I will share this. Now let us start with the introduction to loop. Let us understand what loop is and why we are going to use the loop. Okay. So first and foremost, loop statement in C++ execute a certain block of code or statement multiple times. Okay, so with the help of loop, we can execute a certain block of statement or a statement multiple number of times, mainly used to reduce the length of the code by executing the same function multiple times. So with the help of loop, we can reduce the length of the program. For example, here the program is given. In this program, we are printing good morning 5 times. Okay, see out good morning, good morning, good morning, good morning. Okay, 5 times. But we can do the same thing with the help of loop, okay, in which we will be printing this cout good morning statement with the help of loop 5 times. Okay, we will understand how we are going to do this. So C++ supports various types of loop, like for loop, while loop, do while loop. Each has its own syntax, advantages, and usage. In programming world, the loop is a control structure that is used when we want to execute a block of code multiple times. It's usually continued to run until and unless some end condition is fulfilled. Okay, so inside the loop, the condition is the most important part. We are supposed to give the condition and the loop will be executed till the condition is true. Once the condition becomes false, the loop is not going to execute. Okay, if we did not have loop, we will write, we will have to use the iteration methods to repeat, iteration method. Iteration method in the sense, we are supposed to write this code again and again, good morning patterns. Output is not displayed. We can display the output of our own. There is no issue in that. 5 times good morning will be displayed. Now, in this example, we have printed good morning 5 times by repeating the same set of lines. So we are repeating good morning by printing good morning 5 times. A loop has a certain set of instructions. In a loop, we use a counter to check the condition of the loop. Inside the loop, condition plays the most important part. Please remember that. Okay. Without a condition, the loop is not any useful. Okay. In cases, when the counter has not yet attended the required number, the control returns to the first instructions in the sequence of the instructions. Okay. To understand this part, let us take an example. There are 3 types of loop: for loop, while loop, and do while loop. For loop is an entry control loop. Now, what do you mean by entry control loop? Entry control loop means that the condition specified by us is verified before entering the loop block. Okay, so before entering inside the loop, we are checking the condition. So it is known as entry control loop. It is a repetition control structure. The loop itself, the loop returned by us is done a specific number of times. To control the loop, we use loop
variable in for loop. Okay, we are supposed to use a variable which will help us to iterate or loop inside the for loop. This variable is first initialized to some value, then we perform to check, then we perform the check on this variable, comparing it to counter variable, and finally we update the loop variable. Okay. Let us see the syntax for initialization expression, test expression, updation expression, and inside the block, we are writing the statement to execute. Okay. Let us write a small program to understand this. We are also having a graph representation of this. Here you can see, this is our flowchart. Okay, flowchart. There is an initialization expression, there is test condition, and if the condition is true, then we are executing the for loop body. Okay, then we are executing the updation expression, then again it is checking the condition. If the condition is false, then we are stopping the loop. Okay. This is one more example. For example, let us, we want to show a message 100 times, then instead of writing the print message 100 times, we can use a loop. There is no specific way in which we can study the loop, but the best way is to study the loop with the help of program. Okay, so we will execute and study this. Okay, so we are going to see example of for loop, okay, in which we are going to print a good morning message 5 times. Okay, सबको समझ में आ रहा है कि हम क्या करना चाह रहे हैं? Yes sir. थोड़ा सा स्टार्टिंग में कॉम्प्लिकेटेड होगा, बट इट इज वेरी सिंपल. अगर आप लोग फोकस करोगे तो बहुत ही सिंपल सा है. ठीक है, फर्स्ट लेट अस राइट अवर बेसिक पार्ट. इट इज हैश इंक्लूड आईओस्ट्रीम डॉट एच, हैश इंक्लूड कोनियो डॉट एच, वॉइड मेन, देन ओपनिंग ब्रेसेस, क्लोजिंग ब्रेसेस, क्लियर स्क्रीन, एंड देन गेट सी एच. ओके, सपोज दैट इफ वी वर सपोज टू प्रिंट good morning message 5 times, then we have to print good morning 5 times. Okay, this particular line of statement will help me to print good morning message on the output screen. Let us save this program first. FYJC slash, this is our for loop. Okay. So, first of all, basics. If we are supposed to print a good morning message, then with the help of cout statement, we can print it. We have saved the program. We are supposed to compile it. There is no error. Then we are supposed to run it. Control F9. Good morning message. We can see the good morning message. So far, so good. It is fine. Okay, the program is showing us the output. Suppose that if you want to print a good morning message 5 times, then what we will do? We will copy this. This is one solution that we are dealing with. Let us understand the situation first. And based on this, we will convert this program into loop. Okay, now as you can see, to print the good morning message 5 times, I have copy pasted this good morning cout statement 5 times. I will save this program. I will compile this. There is no error. I will execute this. So I can see good morning message 5 times. Suppose that if I want to print good morning message 100 times, to copy paste 5 times it is easier, but to copy paste 100 times it is difficult. Now to deal with this situation, we can use फॉर लूप. ओके, यहां तक समझा हमने क्या किया? हमने गुड मॉर्निंग मैसेज 5 ठीक है,
अब समझो मुझे 100 times प्रिंट करना होता तो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि 100 times कॉपी करना पॉसिबल नहीं है, तुम्हारा टाइम वेस्ट बहुत ज्यादा होगा। उस केस में हमें हेल्प करने के लिए आता है फॉर लूप। तो फॉर, ये बेसिक सिंटैक्स है, हमेशा पहले लिख देने का सिंटैक्स को, ठीक है। फॉर पैरेंथेसिस देन ओपनिंग ब्रेसेस क्लोजिंग ब्रेसेस। अब फॉर के अंदर हमें जो मैसेज प्रिंट करने का है हम वो मैसेज को कॉपी पेस्ट कर देंगे। वी विल कॉपी पेस्ट दिस। This is the message that we are supposed to print inside the for loop. I will comment this line. Okay, comment is a part of the code which is not getting executed. Okay, अब ये जो 5 times हमने comment किया है ना slash star और star slash से execute नहीं होगा, हमने example के लिए यहाँ पे रखा हुआ। अब तुम notice करो तो हमने for loop के अंदर क्या किया है, good morning message को display किया है। अगर ये 5 times डिस्प्ले होना चाहिए तो क्या हमारे पास कुछ मिसिंग है? मिसिंग क्या है? मिसिंग ये है कि हमने स्पेसिफाई नहीं किया है कि 5 times कैसे एग्जीक्यूट हो। समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूं? ठीक है, यस सर। देखो फॉर लूप का सिंटेक्स तो हमने बना दिया, फॉर ब्रेसेस ओपन ब्रेसेस क्लोज, ठीक है, पैरेंथेसिस ओपन पैरेंथेसिस क्लोज, और फॉर लूप के अंदर हमने स्टेटमेंट भी लिख दिया सी आउट गुड मॉर्निंग। मगर ये स्टेटमेंट 5 times एग्जीक्यूट होगा इसके लिए हमें चाहिए कंडीशन, ठीक है। कंडीशन क्या है? उसके लिए हमें एक वेरिएबल चाहिए, ठीक है, जो आइट्रेट करेगा, जो लूप करेगा। तो एक वेरिएबल ले लिया, समझो हमने आई, ठीक है, इंट आई हमने एक वेरिएबल ले, ओके। फिर हम क्या करेंगे, वी विल सेट द इनिशियल वैल्यू ऑफ आई, आई इक्वल्स टू 1 सेमीकॉलन, कि इनिशियली आई का वैल्यू 1। Then I will apply the condition I less than equal to 5. I less than equal to 5. This is our condition. अगर ये condition जब तक हो रहा है तब तक I का value change भी तो होना चाहिए ना। अब समझो मैंने I equals to 1 रखा, ठीक है, I less than equal to 5 रखा और loop execute किया, तो I तो 1 ही रहेगा ना हमेशा, और ये condition हमेशा true ही रहेगा, ठीक है, क्योंकि 1 less than equal to 5 होता है। तो हमें कंडीशन अपडेट, जो वेरिएबल i की वैल्यू है वो भी अपडेट करनी है ताकि ये लूप 5 times ही एग्जीक्यूट। ओके, सो व्हाट आई विल डू, आई विल इंक्रीमेंट द वैल्यू ऑफ i। आई होप सबको इंक्रीमेंट याद होगा। हाँ, ना हमारा यूनरी ऑपरेटर में हुआ था i प्लस प्लस, क्या होता है, वैल्यू ऑफ i इज इंक्रीमेंटेड बाय 1। अब एक बार ये फॉर वाले सिंटैक्स को फिर से ध्यान से देखो, हमने क्या किया, पहले एक वेरिएबल क्रिएट किया int i, फिर हमने उसका एक इनिशियल वैल्यू सेट किया i इक्वल टू 1, तो ये हो गया इनिशियलाइजेशन। ठीक है, मैं यहां पर देखो इसका सिंटैक्स लिख रहा हूं, फॉर इनिशियलाइजेशन, ये हमने वेरिएबल इनिशियलाइज किया, ठीक है, उसके बाद हमने क्या किया, कंडीशन दिया, ठीक है, उसके बाद क्या किया, अपडेशन, अपडेशन, अपडेशन में जरूरी नहीं कि हर बार इंक्रीमेंट ही हो, तुम डिक्रीमेंट भी कर सकते, ठीक है, बस खाली ये याद रखो कि अपडेशन होना चाहिए, सिंपल, समझा। अब ये सिंटैक्स को और इसको कंपेयर करो, ठीक है, ये हमारा इनिशियलाइजेशन हो गया, ये हमारा कंडीशन हो गया, और ये हमारा अपडेशन, फाइन। तीनों को किससे सेपरेट किया है हमने, कौन सा ऑपरेटर यूज किया है यहाँ पर, कौन सा पंचुएटर यूज किया है, सेमीकोलन, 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 यस, वेरी गुड। सो इनिशियलाइजेशन, कंडीशन, अपडेशन, ऑल दिस 3 पार्ट्स आर सेपरेटेड विद द हेल्प ऑफ सेमीकोलन इनसाइड अ फॉर लूप। ओके, अब ये लूप एग्जीक्यूट कैसे होगा, ओके, वो समझते हैं, फाइन। देखो जब इनिशियल वैल्यू, इनिशियलाइजेशन सिर्फ एक बार एग्जीक्यूट होता है, ठीक है, ये जो इनिशियलाइजेशन वाला पार्ट है ना वो सिर्फ 1 time एग्जीक्यूट होता है। सो इंट आई हमारा वेरिएबल है, देन वी आर चेकिंग आई इक्वल्स टू 1, वी आर इनिशियलाइजिंग आई इक्वल्स टू 1, आफ्टर दैट इमीडिएटली वी आर चेकिंग द कंडीशन, नेक्स्ट स्टेप इज टू चेक द कंडीशन। आई का वैल्यू 1 है, 1 इज लेस देन इक्वल टू 5, राइट, ट्रू है कि फॉल्स है,
ट्रू इट इज ट्रू और फॉल्स ट्रू इट इज ट्रू ठीक है ट्रू है तो वो लूप के अंदर आ जाएगा और ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करेगा डेट इज सी आउट गुड मॉर्निंग ठीक है ये स्टेटमेंट प्रिंट कर देगा आफ्टर दिस इंक्रीमेंट पार्ट इज एग्जीक्यूटेड जो अपडेशन वाला पार्ट है वो एग्जीक्यूट होता है ओके अपडेशन के बाद इमीडिएटली कंडीशन चेक होता है ओके कंडीशन चेक होने के बाद अगर कंडीशन ट्रू हुआ तो फिर से ये सी आउट गुड मॉर्निंग प्रिंट करेगा क्या कंडीशन ट्रू होगा क्या आई प्लस प्लस से आई की वैल्यू क्या हो जाएगी टू ठीक है टू इज लेस देन इक्वल टू फाइव तो कंडीशन ट्रू होगा सी आउट गुड मॉर्निंग प्रिंट हो जाएगा ठीक है देन अगेन द वैल्यू ऑफ आई विल बी इंक्रीमेंटेड आई विल बी थ्री थ्री इज लेस देन इक्वल टू फाइव सी आउट गुड मॉर्निंग थर्ड टाइम इट विल बी प्रिंटेड देन आई विल बिकम फोर फोर इज लेस देन इक्वल टू फाइव गुड मॉर्निंग फोर्थ टाइम इट विल बी प्रिंटेड एंड फाइनली आई विल बिकम फाइव फाइव इज इक्वल टू फाइव then good morning will be printed and finally I will become 6 not equal okay to condition false ho jayega to aage good morning print nahi hoga theek hai ab ye execute karke dekhte hain okay I have made the changes I will compile the program there is no error I will execute this okay you can see the output 5 times good morning aa gaya theek hai ab ye dekhne ke liye ki I ki value increment ho rahi ki nahi what we will do we will display the value of I also okay to understand whether the I is getting incremented or not okay chalo samjhana main kya kar raha hu main yahan pe yes check kar rahe ki har iteration mein jitni bar loop execute ho raha hai utni bar I ka value update change ho raha hai ki nahi increment ho raha hai ki nahi theek hai chalo execute karte first save kar diya compile there is no error execute okay You can see the value of i पहले वन था बराबर फर्स्ट टाइम जब लूप एग्जीक्यूट हुआ फिर टू हुआ फिर थ्री फिर फोर फिर फाइव फाइनली सिक्स पे कंडीशन फॉल्स हो जाएगा इसीलिए सिक्स प्रिंट नहीं yes, sir. समझे सर तो सेम फॉर हंड्रेड भी कर सकते हैं परफेक्ट सेम फॉर हंड्रेड भी कर सकते हैं सिंपल क्या करना है बताओ मुझे क्या चेंज करना है फाइव की जगह पे हंड्रेड लिखना है ना सर फाइव की जगह चेंज करना है मगर हंड्रेड दिख रहा है ना इसका मतलब पूरा वो हंड्रेड टाइम्स एग्जीक्यूट हो गया ठीक है तो देखो हमारा कितना टाइम बच गया है ना सिर्फ एक सिंगल नंबर चेंज करने से मेरा लूप हंड्रेड टाइम्स प्रिंट कर रहा है तो लूप की खासियत यही होती समझे फिलहाल हम लोग फाइव टाइम से प्रिंट करेंगे इतना गुड मॉर्निंग हंड्रेड की जरूरत नहीं फैमिली ग्रुप नहीं है व्हाट्सएप का ये ठीक है सो हमारे रेफरेंस के लिए हम आई इस एग्जांपल पे रहने देते हैं ताकि हमें समझ में आए एक बार फिर से रिवीजन करते फिर से समझते ठीक है विद द हेल्प ऑफ थियरी थियरी वाला पार्ट हमारा किधर है ये रहा हाँ सो इनिशियलाइजेशन एक्सप्रेशन के वर्ड की जरूरत नहीं है फॉर के अंदर इनिशियलाइजेशन होता है देन कंडीशन होता है एंड फाइनली अपडेशन ठीक है ये तीन पार्ट होते हैं सर फाइन फिर हमारा स्टेटमेंट होता है अपडेशन की स्पेलिंग रॉन्ग है एरर की जरूरत ठीक है सो इनिशियलाइजेशन एक्सप्रेशन अभी यहाँ पर एग्जांपल दिया हुआ है यार वी इनिशियलाइज अ लूप वेरिएबल टू अ पर्टिकुलर वैल्यू फॉर एग्जांपल इंट आई इक्वल्स टू वन तुम डायरेक्टली लूप में इंट आई इक्वल्स टू वन लिख सकते हो टेस्ट एक्सप्रेशन में हम लोग वहां पर टेस्ट बताते हैं यानी कंडीशन टेस्ट एक्सप्रेशन की जगह पर हम कंडीशन वर्ड यूज करें ताकि हमें थोड़ा अच्छे से समझ में आए क्योंकि टेस्ट एक्सप्रेशन थोड़ा अलग वर्ड हो जाता है कंडीशन प्रोग्राम था है ना
उसी के बारे में देखो यहाँ पर लिखा हुआ है कि टेस्ट में हम लोग कंडीशन स्पेसिफाई करते हैं, राइट, आई इज लेस देन इक्वल टू 5, तो ऐसा टेस्ट में हम लोग कंडीशन स्पेसिफाई करते हैं जो हमारा कंडीशन है, ओके, यात्रा क्लियर है। फर्स्ट पार्ट इनिशियलाइजेशन था जहां पर हम लोग इनिशियलाइज करते हैं वेरिएबल, ठीक है, कंपेयर कर सकते हो, समझ सकते हो दोनों को, कंफ्यूजन है, समझ में आ रहा है कि कंफ्यूजन है? सर आ रहा है, समझ में आ रहा है, हम थियरी पार्ट देख रहे हैं इसका, ठीक है। नेक्स्ट इज अपडेशन, हाँ, वंस द बॉडी ऑफ द लूप हैज बीन एग्जीक्यूटेड वी इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट, ये वर्ड इंपॉर्टेंट है, जरूरी नहीं कि हर बार हम लोग इंक्रीमेंट ही करेंगे, वी इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट द वैल्यू ऑफ द लूप वेरिएबल इन द अपडेशन एक्सप्रेशन, इन द अपडेट एक्सप्रेशन, फॉर एग्जाम्पल i++, हमारे केस में हमने i++ किया है, हमने इंक्रीमेंट किया, ये एग्जाम्पल दिया हुआ है इन्होंने, यहाँ पर देखो int i=1 अंदर ही लिख दिया है, हमने बाहर लिख, ठीक है, हमने पहले वेरिएबल डिक्लेयर किया यहाँ पर int i, फिर i=1 अंदर यूज किया, दोनों तरीका सेम है, मगर मैं सेकेंड वाले तरीके से जो हमने किया है वो ज्यादा प्रिफर करता हूँ, ठीक है, जो भी चेंजेस है मैं इसमें कर दूंगा और हमारा जो प्रोग्राम है वो मैं ऐड करके आप लोगों को नोट्स दे दूंगा, ठीक है, फाइन, तो नोट्स का टेंशन मत लो। सर डिक्रीमेंट में कैसा होगा? अच्छा डिक्रीमेंट, चलो ये सेम प्रोग्राम डिक्रीमेंट से करते हैं, बताओ क्या क्या चेंजेस करना होगा, एनीवन कौन बता सकता है क्या क्या चेंजेस करना होगा? सर जहाँ पे आपने फाइव डाला था वहाँ पे सर आई इज इक्वल टू 5, I is greater than equal to 1. I minus minus. Okay, किसी ने तो आंसर दिया है, सो अगर इसे तो मैं क्या चेंजेस करूंगा, यहां पर मैं कर दूंगा, ये सेम रहने देता हूं, मैं इसी को कॉपी पेस्ट करता हूं, हाँ इसकी जरूरत नहीं है, इसको निकाल देते, समझ में आ गया ना, ये 5 टाइम्स हमने नॉर्मल प्रिंट किया था फिर लूप से प्रिंट किया, ठीक है, तो इसकी जरूरत नहीं है, ओके, एक प्रोग्राम में मल्टीपल फॉर, मल्टीपल वाइल, मल्टीपल डू हो सकता है, ऐसा जरूरी नहीं कि एक प्रोग्राम में खाली एक ही फॉर होगा। अब यहाँ पर हम लोग डिक्रीमेंट का लॉजिक यूज करेंगे, व्हाट वी विल डू, वी विल इनिशियलाइज द वैल्यू ऑफ अ वेरिएबल हैज 5, ठीक है, कि इनिशियल वैल्यू उसकी 5 है, यहाँ पर हम डिक्रीमेंट करेंगे और कंडीशन में क्या चेक करेंगे, ग्रेटर देन इक्वल टू 1, समझा? अब ऊपर वाले लूप को और नीचे वाले लूप को कंपेयर करो, देखो यहां पर हमने आई लिया था 1, इसीलिए लेस देन इक्वल टू 5 कंपेयर किया और इंक्रीमेंट किया, ओके, व्हाइल इनसाइड द सेकंड लूप व्हाट वी आर डूइंग, वी आर इनिशियलाइजिंग द वैल्यू एट 5 एंड वी आर कंपेयरिंग वेदर आई इज ग्रेटर देन इक्वल टू 1, दो मार्क्स रहा नहीं, क्योंकि लेस देन तो होगा नहीं ना, समझे, देन we are decrementing the value of i by 1, i minus minus, ताकि वो पीछे जाए, यानी 5, 4, 3, 2, 1, ये first वाले केस में क्या हो रहा है, 1, 2, 3, 4, 5, second वाले केस में क्या हो रहा है, 5, 4, 3, 2, 1, समझ रहा है, समझ रहा है सबको? Yes sir, एक बार execute करते हैं, ठीक है, alt F9, control F, देखो पहला जो आउटपुट है जिसके अंदर 1 good morning, 2 good morning, 3 good morning, 4 good morning and 5 good morning, ये क्या हो रहा है, ये 1 to 5 वाला लूप इंक्रीमेंट, हाँ जिसके अंदर इंक्रीमेंट हो रहा है, फिर 5 good morning, 4 good morning, 3 good morning, 2 good morning and 1 good morning के केस में हमारा सेकंड वाला लूप एग्जीक्यूट हो रहा है जिसमें डिक्रीमेंट हो रहा है, समझ गए डिफरेंस? Yes. ये रहा हमारा प्रोग्राम और ये रहा हमारा इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट दोनों का लॉजिक, बहुत ही सिंपल है,
प्रोग्रामिंग कॉमन सेंस होता है, ठीक है, बेसिक पता होना चाहिए बस खाली, मैं हर बार बोलता हूँ, बार बार बोलूंगा, ठीक है, खाली बस बेसिक पता होना चाहिए कि सिंटैक्स क्या है, कैसे चीजें वर्क करती है, अगर बेसिक पता है तो तुम कोई भी प्रोग्राम किसी भी तरीके से कर सकते हो, देयर आर एन नंबर ऑफ सॉल्यूशंस फॉर एनी प्रोग्राम, बात ये खाली यही है कि तुम कौन सा सॉल्यूशन लेकर आते हो, इजी वाला कि कॉम्प्लिकेटेड वाला, ठीक है, समझा, दो मिनट सब लोग ये पूरा प्रोग्राम को लाइन बाय लाइन देखो, क्या क्या हमने किया है, कुछ डाउट है तो पूछो, मैं जरा आ रहा हूं। ओके तो सबने गो थ्रू किया, किसी को कोई डाउट कोई कंफ्यूजन एनीवन? हाँ और एग्जांपल्स देखें, यस और एग्जांपल सॉल्व करते हैं तो और अच्छे समझ में आएगा, ठीक है, वैसे एक दो एग्जांपल्स से डाउट नहीं आएंगे और जब एग्जांपल्स करेंगे तो और अच्छे से डाउट आएगा। एक काम करते हैं, छोटा वाला जो हमारा प्रोग्राम है ना वो इजी वाला कोई प्रोग्राम लेते हैं, ठीक है, हम वो प्रोग्राम को सॉल्व करते हैं जो हमारे क्वेश्चंस दिए हुए हैं ना, रुको एक सेकंड, ये क्वेश्चंस में देखता हूँ कि इजी वाला क्वेश्चन कौन सा है तो हम लोग वो सॉल्व करते हैं, हमारा जो सिलेबस में दिया है ना, किधर गया ये, इसमें से आई गेस सबसे इजी क्वेश्चन जो मुझे अभी लग रहा है ना वो फैक्टोरियल, ठीक है, तो चलो फैक्टोरियल का क्वेश्चन करते हैं हम लोग सब लोग मिलकर, फाइन, सो आप सब लोग मिलकर हेल्प करेंगे और हम लोग फैक्टोरियल का क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, पहले समझते हैं कि फैक्टोरियल क्या है, ओके, सो लेट्स स्टार्ट, पहले हम
ये तो हो गया, इसको बंद कर देते हैं। गुड मॉर्निंग मैसेज प्रिंट हो गया है। नाउ वी आर गोइंग टू क्रिएट न्यू फाइल डैशबोर्ड डैशबोर्ड फोन आयो डॉट एच। आप लोग भी बोला करो अपने मन में, या फिर वहां पर ही बोलो चलेगा। जितना बोलोगे ना उतना तुम्हें याद रहेगा सिंटैक्स। जैसे प्रिय स्क्रीन एंड लेट्स ठीक है। फाइन, अब वी आर सपोज टू राइट अ सी प्लस प्लस प्रोग्राम टू फाइंड फैक्टोरियल ऑफ अ गिवन नंबर। ओके, नाउ लेट अस अंडरस्टैंड व्हाट डू यू मीन बाय फैक्टोरियल। फैक्टोरियल इज फॉर एग्जाम्पल, व्हाट इज फैक्टोरियल सर? फैक्टोरियल इज फॉर एग्जाम्पल फाइव। इफ वी से फाइव फैक्टोरियल, फैक्टोरियल द सिंबल ऑफ उल्टा आ रहता है एक्सक्लेमेशन मार्क। ओके, सपोज दैट वी आर suppose that we are supposed to find the factorial of 5. Okay, so it will be 5 factorial equals to 5 into 4 into 3 into 2 into 1 into 2 into 1. Okay, so it will give me what? It will give me what? What is 5 to 4 equals 120. 120, very 120. Okay, so it will give you 120. Let us take one more example. For example, 3 factorial. Okay, so 3 factorial will be 3. 3 into 2 into 1. 2 into 1. Is equal to 6. 1 equals to 6. Okay, again, for example, 10 factorial. So it will be 10 into 9 into 8 into 7 into 6 into 5 into 4 8, into 3 into 2 into 1. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Into. It will be what? Come on, do the calculation and tell me. It will be what? 9797760 ये मिला सबको? नहीं सर, सब लोग कैलकुलेट करो। जैदित को तो मिला है 36288। हाँ, लाड़ को भी वही मिला है, आदर्श को। ये एक गलत है, कैलकुलेट करो सर। 907200। नाइन क्या, कहा से आ रहा है यार, समझ नहीं आ रहा है। कैलकुलेट करूं क्या मैं? खुद ही करता हूं। सो 10 इंटू 9 सर 36 वाला राइट। 10 इंटू 6 इंटू 5 इंटू 4। हाँ यस सर, 36 आया सर, आया आया। 3 6 2 8 0 0 3 6 2 8 2 8 0 0 3 6 2 8 0 0 पता नहीं तुम लोगों को 9 3 पता नहीं क्या क्या नंबर मिला सर। 4 मिस हो गया था। ठीक, हाँ क्या था अपना? 3 3 6 2 8 8 0 0 3 6 2 8 8 0 0 ठीक है। अब एक चीज नोटिस करो कि नंबर जिसका हम लोग फैक्टोरियल निकाल रहे हैं और जो एक्चुअल नंबर है जो फैक्टोरियल मिल रहा है उसमें देखो डिफरेंस बहुत ज्यादा है ना। जैसे अगर हमने 5 लिया तो 5 के केस में देखो 120 आ रहा है,
अगर हमने 10 लिया तो हमने ज्यादा इंक्रीज नहीं किया, 5 से 10 डबल ही किया, मगर हमारा जो आउटपुट है, जो रिजल्ट है, वो देखो कितना बड़ा है। ठीक है, तो इस केस में हमें जो रिजल्ट स्टोर हो रहा है उसका डेटा टाइप क्या रखना पड़ेगा, क्योंकि ये इंटीजर में तो स्टोर होगा नहीं ना, लॉन्ग INT। हाँ, क्योंकि इंटीजर का तो रेंज है ही नहीं है, है ना, समझा कि नहीं समझा, मैं क्या बोल रहा हूँ? Yes, sir. ठीक है, तो ये इंटीजर का रेंज नहीं है, इंटीजर का रेंज तुम्हारा 3 to 7, 6, 8 से लेकर 3 to 7, 6, 7 ही है, तो वे तो 3 to 7, 6, 8 से काफी ज्यादा है, तो उस केस में हमारा जो रिजल्ट होगा वो हमें लॉन्ग वेरिएबल में स्टोर करना पड़ेगा, बाकी हम लोग इनपुट इंट में ले सकते, समझ गए? इसीलिए कभी भी है ना पेपर वर्क करो, कोई भी प्रोग्राम करने से पहले पेपर वर्क करने, तो जब हम लोग पेपर वर्क करते हैं तो हमें समझ में आता है कि किस टाइप का वेरिएबल बनाना है, जैसे यहाँ पर हमने पेपर वर्क किया तो हमें कुछ समझ में आया कि हाँ जो रिजल्ट है मेरा काफी बड़ा है, इनपुट मेरा छोटा है, तो इनपुट के लिए हम लोग इंट ले सकते हैं, रिजल्ट के लिए हमें लॉन्ग लेना पड़ेगा। ठीक है, समझा? चलो अब इनपुट फॉर एग्जाम्पल n मेरा नंबर है और आउटपुट के लिए हमने ले लिया लॉन्ग f, f में हम लोग फैक्टोरियल स्टोर करेंगे। ओके, यहां तक क्लियर है? कोई कंफ्यूजन? यस सर। ठीक है, अब हमारा प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं, हमें n की वैल्यू रीड करनी पड़ेगी ना यूजर से, यूजर बताएगा ना किसका फैक्टोरियल चाहिए, है ना? सो सी आउट एंटर नंबर टू कैलकुलेट फैक्टोरियल सीन n। ओके, हमने रीड कर लिया n, यहां तक क्लियर? तो हमारा डिक्लेरेशन हो गया और इनपुट हो गया। ओके, नेक्स्ट इज अवर लॉजिक। लॉजिक के केस में फॉर, अब यहां पर मुझे बताओ कि हम डिक्रीमेंट का लॉजिक यूज करेंगे या इंक्रीमेंट का लॉजिक यूज करेंगे? कौन बताए? कौन नहीं, सबको बताना चाहिए सर। डिक्रीमेंट, यस। क्यों? क्योंकि हम वैल्यू ग्रेटर से लोएस्ट नंबर पे जा रहे हैं ना, 10 into 9, फिर 3 into 2, 5 into 4 into 3 into 1। तो अगर तुम नोटिस करो तो हम लोग बड़े से छोटा जा रहे हैं, जो भी हमारा नंबर है n, ठीक है, उससे हम नीचे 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 जा करके 1 तक जा रहे हैं। सो लूप पे हमारा इनिशियलाइजेशन क्या होगा, मगर उसके लिए हमें इनिशियल वेरिएबल लेना पड़ेगा ना लूप का, i। डिसेंडिंग ऑर्डर में जा रहे हैं ना, है ना? हाँ, यस सर। हाँ, एक i लेना पड़ेगा ना इनिशियलाइजेशन के, ठीक है, या लूपिंग वेरिएबल भी बोलते हैं उसे। तुम लोग i के जगह पर कुछ भी ले सकते हो, मगर i बहुत ही कॉमन वेरिएबल। सो i इक्वल्स टू क्या लिखूं मैं यहाँ पर? जो नंबर से डिक्रीज है। हाँ? क्या लिखूं मैं i इक्वल्स टू? n आएगा। n आएगा, वेरी गुड। i इक्वल्स टू n आएगा, कैसे? क्योंकि हमें जो भी वैल्यू पास होने वाली है, जो भी यूजर ने वैल्यू दिया है, वहां से स्टार्ट करके, से आएगा, वहां से स्टार्ट करना है मुझे। कंडीशन में क्या आएगा? आई लेस देन इक्वल टू एन। अगर लेस देन इक्वल टू क्या एन, कैसे? अगर लेस देन इक्वल टू एन क्या, तो फिर क्या होगा? ग्रेटर देन इक्वल टू तो रहेगा, मगर ग्रेटर देन इक्वल टू क्या? वन आएगा, क्योंकि मुझे वन तक जाना है। हाँ सर, वन तक जाना है। एग्जाम्पल देखो तो समझ में आएगा। देखो ये हमारा आई हो गया 10, यानी जो हमारा 10 था वो, और हमें कहाँ तक जाना है? हमें जाना है वन तक, ठीक है, इसीलिए आई ग्रेटर देन इक्वल टू वन। यहाँ पर भी देखो, ये हमारा एन ए 3, 3 to 1, यहाँ पर एन ए 5, 5 to 1, तो हमें कहाँ तक जाना है? वन तक, इसीलिए आई ग्रेटर देन इक्वल टू वन। समझ गए? यस सर। बहुत सिंपल है, एग्जाम्पल देखने का, पेपर वर्क करने का, सब समझ में आता है, बहुत इजी है, कॉमन सेंस यूज करने का बस। यहाँ पर हम लोग इंक्रीमेंट करेंगे कि डिक्रीमेंट? डिक्रीमेंट, माइनस माइनस, परफेक्ट। यहाँ तक हम ठीक जा रहे हैं, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। अब हमें क्या कैलकुलेट करने का है? फैक्टोरियल कैलकुलेट करने का, राइट? तो एफ
इक्वल टू, अभी कैलकुलेट कैसे करेंगे हम बताओ सर? बाहर एक एफ को है ना वन इनिशियलाइज करके रख दो, फिर अंदर हम डाल सकते हैं एफ इज इक्वल टू एफ इनटू आई। आई समझा क्या बोल रहा है जेनिथ? जेनिथ ने क्या बोला समझा? देखो इनिशियली हमारा फैक्टोरियल वन है, इनिशियली हमारा फैक्टोरियल वन है, ठीक है। हम क्या करेंगे, हम स्टेटमेंट लिखेंगे एफ इक्वल्स टू एफ इन हम क्या लिखेंगे एफ इक्वल्स टू एफ इंटू आई। अब इससे क्या होगा, इससे होगा एफ का जो इनिशियल वैल्यू था वो इंटू आई, आई का वैल्यू क्या था इनिशियली 10, तो 1 इंटू 10 मल्टीप्लाई हो, तो एफ का वैल्यू क्या आ जाएगा 10। समझ रहा है? यस सर। और फिर सेकंड स्टेप में एफ का वैल्यू 9 हो जाएगा। मैं बताता हूँ, एक एग्जांपल लेते हैं, एक बाजू में ना एक्सेल फाइल ओपन कर दो, क्योंकि अगर ये मिस हो गया ना तो फिर हो जाएगी बहुत गड़बड़ तुम्हारे लिए मेरे लिए दोनों के लिए, तो वैसा नहीं करना है हमें, हमें आराम से समझेंगे ताकि हमें कोई दिक्कत ना। ओके सिंपल वे में जाते, बाजू में एक्सेल है, एक्सेल से समझते हम लोग। ओके अब हमारा एफ इनिशियली वन, ओके हम लोग लूप स्टार्ट कर रहे हैं आई इक्वल्स टू एन से, आई इक्वल्स टू एन से। फॉर एग्जाम्पल अगर मेरा एन का वैल्यू है 10, कंसिडर करो 10 है, तो हमारा आई इक्वल्स टू आई इक्वल टू 10, 10 से स्टार्ट हो, ठीक है। ये हमारा हो गया स्टार्ट वाला पार्ट, इसको थोड़ा सेकंड क्लिक कर देते हैं, अब थोड़ा दिखाई देगा। ओके ये हमारे वेरिएबल्स फाइन, और ये हमारा लूप पार्ट। ओके अब जब फर्स्ट आइट्रेशन होगा, ओके मैं क्या बोल रहा हूं कि जब फर्स्ट टाइम लूप आइट्रेट होगा तब उस केस में एफ का वैल्यू होगा एफ इक्वल्स टू एफ इंटू आई। ये हमारा स्टेटमेंट है, और इंटरनली क्या एग्जीक्यूट होने वाला है, इंटरनली एग्जीक्यूट होगा एफ इक्वल्स टू वन इंटू 10। समझे? तो फर्स्ट आइट्रेशन में एफ का वैल्यू क्या हो जाएगा 10। यहां तक क्लियर है? ये लूप फर्स्ट टाइम हुआ, ओके यहां पर नंबर ऑफ टाइम्स में लिख रहा हूं, ये पहली बार लूप एग्जीक्यूट हुआ। सेकेंड टाइम क्या होगा, सेकेंड टाइम में स्टेटमेंट तो सेम है ना, F equals to F into I, स्टेटमेंट सेम है, मगर I का वैल्यू जब फर्स्ट टाइम आइट्रेट होगा तब I का वैल्यू क्या हो जाएगा फर्स्ट टाइम आइट्रेट होने के बाद 9, डिक्रीज डिक्रीमेंट होगा ना। यस है ना, इनिशियली तो I का वैल्यू 10 था, मगर जब फर्स्ट टाइम लूप एग्जीक्यूट होगा तब I का वैल्यू 9 हो जाएगा, बराबर। अब ये 9 के हेल्प से जब सेकंड टाइम लूप एग्जीक्यूट होगा तब क्या हो जाएगा, f का वैल्यू f इक्वल टू 1 इनटू 9 नहीं 10 इनटू 9। ये देखो ना, फर्स्ट टाइम जब एग्जीक्यूट हुआ f का वैल्यू 10 हो गया। अच्छा, f का वैल्यू 10 हो गया, हां सर समझा सर, बराबर ना। तो f का वैल्यू 10 हो गया था, अब सेकंड टाइम जब एग्जीक्यूट होगा तो f का वैल्यू हो जाएगा 10 इनटू 9, दैट इज f इक्वल टू 90। I का वैल्यू क्या आ जाएगा 8, बराबर डिक्रीमेंट होगा ना। यस सर, समझ रहा है? अब जब थर्ड टाइम एग्जीक्यूट होगा तब तो स्टेटमेंट तो सेम है, ठीक है, ये मैं कॉपी पेस्ट करता हूँ, स्टेटमेंट सेम है, मगर यहां पर क्या होगा, यहां पर होगा f इक्वल्स टू 90 इंटू 8 8, बराबर।
19 टू 8 क्या होगा, 9 8 जा 72, 720 बराबर, याद रख ठीक जा रहे हैं? यस सर। कोई कंफ्यूजन है किसी को? और आई का वैल्यू क्या हो जाएगा? 7 हमारा हो रहा है आई माइनस माइनस, हमारा आई माइनस माइनस हो रहा है ना, तो ये आई माइनस माइनस वाला पार्ट है लूप का, ठीक है, समझ रहा है? कोई डाउट है यहां तक? जब थर्ड टाइम एग्जीक्यूट हुआ हमारा कंडीशन क्या है, कंडीशन भी लिख देता हूं, I greater than equal to 1, ये हमारा कंडीशन, ओके चलो समझ में आ रहा है कि कंफ्यूजन है? सही है सर। ठीक है, अब फोर्थ टाइम एग्जीक्यूट हो रहा है, स्टेटमेंट सेम रहेगा मगर इंटरनली क्या होगा, 720 into 7, ठीक है, 720 into 7, तो हमें क्या मिलेगा, 7 2 14, 7 7 49 और 50 5040 बराबर, ठीक है, आई का वैल्यू हो जाएगा 6, समझा? ठीक जा रहे हैं हम लोग? यस सर। यस, अब फिर से हम लोग एग्जीक्यूट करेंगे फिफ्थ टाइम, दिस विल बिकम आवर फिफ्थ टाइम एग्जीक्यूशन। अब यहां पर क्या हो जाएगा, 5040 into 6, ठीक है, आई विल बिकम माय 5 और यहां पर क्या आएगा अपने को, 30240, ठीक है, ये हो गया हमारा फिफ्थ टाइम लूप। अभी तक मेरी आई के वैल्यू ग्रेटर देन इक्वल टू 1 ही है, ठीक है, तो मैं 6 टाइम भी एग्जीक्यूट कर सकता हूं, ओके, तो ये हमारा 6 टाइम एग्जीक्यूशन। 6 टाइम एग्जीक्यूशन में क्या होगा, 30240 into 5, क्लियर, दिस विल बिकम माय 4 एंड यहां पर एफ का वैल्यू क्या आएगा, 151200, क्लियर, यहां तक क्लियर है सबको? किसी भी स्टेप में कोई भी कंफ्यूजन है तो पूछ लो, डाउट मत रखो, क्योंकि ये नहीं समझेगा तो आगे का प्रोग्राम भी नहीं समझेगा, ठीक है, आराम से समझते, कोई घाई नहीं है, फाइन, वी ऑल शुड बी ऑन द सेम पेज, ओके। सो मैं फिर से रिपीट करता हूं जहां तक हमारा हुआ है, देखो इनिशियली हमारा एफ का वैल्यू 1 था, ये हमने वेरिएबल क्रिएट किया है जो तुम यहाँ पर प्रोग्राम में देख सकते हो, देखो एफ इक्वल टू 1 और आई इक्वल टू 10 और एन इक्वल टू 10 हमारा इनपुट है, हमने एग्जाम्पल लिया है एन इक्वल टू 10 का इनपुट, ठीक है, फिर लूप के अंदर हम क्या कर रहे हैं, आई इक्वल टू कर रहे हैं एन, जो इसका मतलब हो जाएगा आई इक्वल टू 10, फिर हम लोग कंडीशन चेक कर रहे हैं और ये डिक्रीमेंट कर रहे हैं, बराबर, एंड बेस्ड ऑन दिस वी आर एग्जीक्यूटिंग दिस लूप, बहुत ही सिंपल है, ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, अगर सिंपल बेसिक तरीके से समझोगे तो बहुत ही ईजी है, कुछ डिफिकल्ट नहीं है ये। This is our 7 time execution, F into I. So this will be 151200 into 4. Okay, this will be into 4. This will become 3. Ab batao into 4 kya hai? 604800. 604800. Barabar. Yaad lag theek ja raha hai? Yes, sir. अभी भी हमारा I का वैल्यू ग्रेटर देन इक्वल टू 1 है, ठीक है, अब हमारा 8 टाइम एग्जीक्यूशन होगा, ओके, F into I, this will be 604800 into 3, बराबर, yes sir, on 2, ओके, ये क्या आएगा इधर, 1 8 1 8 1 4 4 0, ये तो कम हो गया नंबर, अलग से सर, एक और 1 8 1 4 4 0, हाँ ओके, 1 8 1 4 4 0 बराबर, यही मिला सबको? यस सर। चलो आगे बढ़ते, अब हमारा एग्जीक्यूशन होगा 9th टाइम,
सर इसके बाद तो आ जाएगा ठीक है। 9 टाइम एग्जीक्यूशन होगा, दिस विल बिकम 1814400 × 2 ओके सो दिस विल बिकम 362800 बराबर दिस विल बिकम वन ठीक है। अब देखो जब ये वन हो गया तो तुम्हारा ग्रेटर देन वाला कंडीशन चला गया ठीक है, इक्वल टू वाला कंडीशन है ना, है ना? Yes, sir. है ना? Yes, तुम चाहो तो इधर ग्रेटर देन ही रख सकते हो क्योंकि वन से मल्टीप्लाई करने का लॉजिक तो वही है, वो तो सेम ही नंबर आएगा। तो अगर तुम चाहो तो यहाँ पर जो हमने ग्रेटर देन इक्वल टू रखा है ना उसको ग्रेटर देन भी रख सकते हैं क्योंकि अगर टू अलग भी तुम्हारा मल्टीप्लीकेशन हुआ तो भी तुम्हें आंसर सेम ही मिलने वाला है ना। तो तुम एक आइट्रेशन सेव कर सकते हो ठीक है, एक बार लूप एग्जीक्यूट कम होगा मगर तुम्हें आउटपुट तो सही मिलेगा ना, तुम्हारे ऊपर है कि तुमको वन तलक लेके जाना है कि नहीं लेके जाना। चलो हम लेके जाते हैं ठीक है, वन तलक लेके जाते हैं, बाकी अगर तुम नहीं लेके गए तो भी कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, समझ रहे हो ना तुम डिफरेंस ठीक है। yes, so, जब हमारा ग्रेटर देन इक्वल टू वन हो जाएगा तो उस केस पे हमारा एक बार फिर से लूप एग्जीक्यूट होगा ठीक है, लास्ट टाइम दैट इज 10th टाइम ओके 10th टाइम एग्जीक्यूट होगा सो इट विल बी इनटू 1, इसमें तो कुछ ज्यादा सोचना नहीं है। 362800 × 1 तो आंसर तो यही रहेगा, मगर यहाँ पर अभी इंटरेस्टिंग पार्ट हो जाएगा कि आई का वैल्यू हो जाएगा 0 ठीक है। अब ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी क्योंकि 0 ग्रेटर देन और इक्वल टू 1 नहीं होता, तो हमारा ये फाइनल आउटपुट एफ के अंदर आ गया, समझा? यस सर। तो ये इंटरनली ऐसे वर्क कर रहा है, ये जो लूप है ना इंटरनली ऐसे एग्जीक्यूट हो रहा है ठीक है, मगर देखो हमने इधर क्या लिखा है, सिर्फ इतना लिखा है f इक्वल्स टू f इंटू आई और i इक्वल्स टू 1 सॉरी i इक्वल्स टू n, i ग्रेटर देन इक्वल टू 1, i माइनस माइनस, खाली इतना लिखा है हमने, खाली 3 लाइन लिखा है गिन के ठीक है। अगर तुम ब्रेसेस को काउंट करो तो 4 लाइन हो गया, मगर वो 4 लाइन देखो यहाँ पर इतने सारे इंटरनल ऑपरेशन हो रहा है, मल्टीप्लीकेशन करना, डिक्रीमेंट करना, फिर सेव करना, सब कुछ, ये पावर होता है प्रोग्रामिंग का ठीक है, ये पावर होता है लॉजिक, समझ गए ठीक है? यस सर। यस सर। फाइन ठीक है, हो रहा है जादू किसी ने हैक तो नहीं किया मेरा पीसी ठीक ओके फाइन। तो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा, फिलहाल तो इसका वीडियो लगता है मैं अपलोड कर दूंगा तो आप लोग एक बार देख भी सकते हो, कोई इशू नहीं है ठीक है। मगर मैं कहता हूँ समझ में आ गया होगा, कोई कंफ्यूजन नहीं, चलो आगे बढ़े, आप इसको एग्जीक्यूट करके देखते ओके। मगर एग्जीक्यूट करेंगे भी तो हमें हमने डिस्प्ले नहीं किया है ना अभी तक, तो डिस्प्ले करना पड़ेगा ना। देखो हमने यहाँ पर वेरिएबल डिक्लेरेशन किया, यहाँ पर इनपुट किया, यहाँ पर कैलकुलेशन किया, लॉजिक लगाया और यहाँ पर डिस्प्ले करेंगे राइट। डिस्प्ले पार्ट भूल गए थे ना हम लोग, फैक्टोरियल इज सी आउट एफ, एफ के अंदर हमारा फैक्टोरियल स्टोर बराबर क्लियर सर। नोटिस करो हमने डिस्प्ले लूप के बाहर लिखा है, लूप के अंदर नहीं लिखा है। हाँ सर। लूप के अंदर लिखेंगे तो 10 बार डिस्प्ले होगा, जितनी बार एफ कैलकुलेट होगा ना उतनी बार वो डिस्प्ले होता रहे, तो हमें वैसा नहीं करना, हमें एक फाइनल खाली आउटपुट चाहिए ठीक है, तो इसीलिए हमने लूप के बाहर लिखा है, लूप हमारा ब्रेसेस यहाँ पे क्लोज हो रहा है, ये हमारा लूप का ब्लॉक ठीक है, लूप के ब्लॉक के बाहर हमने आउटपुट लिखा है, समझ रहे हो ठीक है। चलो यस सर। So this is our FYJC and factorial FSET fact. Okay, let us compile this program. Control Alt F9. There is no error to compile to execute the program. Control F9. I have to enter a number. I will enter 10. So I'm getting the output 362800. Okay. Let us verify with one more number, that is 5.
120 आ गया यस सर है ना। अब थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाते हैं, इंटरेस्टिंग कैसे बनाते हैं कि हमने जो स्टेप बाय स्टेप कैलकुलेशन किया था ना हाँ सर वो कैसे उसको भी डिस्प्ले कर तो थोड़ा सा एक समझ में आएगा ठीक है। सो हम क्या करेंगे लूप के अंदर सी आउट हम लोग ऐसा लिखते हैं आइट्रेशन आइट्रेशन आई वैल्यू एफ इक्वल्स टू एफ समझा। इसके अंदर हम क्या कर रहे हैं कि आइट्रेशन प्रिंट कर रहे हैं कि आइट्रेशन आई यानी फर्स्ट आइट्रेशन में यानी जो भी आइट्रेशन नंबर है हमारा जैसे आइट्रेशन 10 आइट्रेशन 9 8 7 ऐसे तो हर आइट्रेशन में हर लूप में एफ का वैल्यू क्या है समझा। यस सर ठीक है तो चलो इसी नोट से हम लोग यहाँ पर भी स्लैश एन ऐड कर देते हैं। आई होप आप लोगों को याद होगा स्लैश एन क्या करता है सर न्यू लाइन देता है वेरी गुड ठीक है। तो थोड़ा सा हमने चेंजेस किया है चेंजेस करके हम इसको करेंगे सेव सेव करके करेंगे कंपाइल देयर इज नो एरर देन वी विल एग्जीक्यूट दिस नाउ वी आर एंटरिंग द वैल्यू 5। तो आप देखो अब क्या हो रहा है आइट्रेशन 5 वैल्यू एफ इज 5 यानी जब फर्स्ट वाला आइट्रेशन हो रहा है ना फिफ्थ वाला ठीक है तब f का वैल्यू 5 है। जब सेकेंड आइट्रेशन हो रहा है आइट्रेशन 4 उस केस में वैल्यू 20 है कैसे 5 टू 4 बराबर ना यस सर ठीक है। फिर थर्ड आइट्रेशन में द वैल्यू ऑफ f इज 60 कैसे 20 इंटू 3 यस सर ठीक है। फिर फोर्थ आइट्रेशन दैट इज आइट्रेशन नंबर 2 उस केस में क्या हो रहा है 60 इंटू 2 दैट इज 120 और फिफ्थ वाला आइट्रेशन दैट इज आइट्रेशन 1 उस केस में 120 इनटू 1 तो आंसर तो 120 रहेगा यस सर। तो इससे देखो हमें समझ में आ रहा है कि इंटरनली क्या हो रहा है 5 बार एग्जीक्यूट हो रहा है 5 बार वो कैलकुलेट कर रहा है और फाइनल हमें फाइनल जो आउटपुट है वो दिख रहा है क्लियर। तो हमने ये भी देख लिया कि इंटरनली कैसे एग्जीक्यूट हो रहा है ये ठीक है। अगर हम चाहे तो यहाँ पर एफ इंटू आई पूरा स्टेटमेंट भी लिख सकते हैं तुम्हारे ऊपर है फिलहाल हमें खाली समझना था इसलिए डायरेक्टली एफ लिखा है हमने यहाँ पर समझा। कोई कंफ्यूजन किसी को यहां तक किसी भी पार्ट में कोई भी पार्ट में नो सर ठीक है। अगर इसको हमें इंक्रीमेंट के हिसाब से करना होगा तो मैं क्या चेंजेस करूंगा प्रोग्राम में समझो मुझे उल्टा प्रोसीजर करना है ठीक है 1 × 2 × 3 × 4 × 5 5 × 4 × 3 × 2 × 1 है तो हमें पता है मगर ऐसा भी तो हो सकता है ना 1 2 3 4 5 ऐसा भी तो हो सकता है yes, 1 × 2 × 2 × 3 × ये भी तो पॉसिबल है ना। तो अगर मुझे ऐसा yes, करना हो तो फिर मैं प्रोग्राम में क्या चेंज करूंगा I इक्वल टू 1 और I इज ग्रेटर देन और लेस देन इक्वल टू n n रहेगा ना परफेक्ट ठीक है। चलो इसको कॉपी पेस्ट करते हैं कॉपी पेस्ट फाइन चेंजेस क्या होगा आई इक्वल टू 1 आई विल बिकम 1 कंडीशन विल बिकम आई ग्रेटर देन इक्वल टू एन ओके एंड यहां पर आ जाएगा आई प्लस प्लस सो सेम प्रोग्राम विथ इंक्रीमेंट का लॉजिक समझ गए समझा कि नहीं समझा यस सर सर ये आइट्रेशन वाला फिर से समझा कॉपी समझेगा ना अभी मैं जब आउटपुट दिखाऊंगा पेस्ट इसका आउटपुट मैंने यहाँ पर पेस्ट कर दिया यहाँ पर मैंने एंडल यूज किया है एंडल भी क्या करता है न्यू लाइन करता है न्यू लाइन ठीक है। अब देखो ये हमारा इंक्रीमेंट से किया है ठीक है इंक्रीमेंट का लॉजिक यूज किया और यहाँ पर हमने डिक्रीमेंट का लॉजिक यूज किया फाइन। अब हम इसे एग्जीक्यूट करेंगे तो थोड़ा समझे मगर एक थोड़ा सा चेंजेस करना पड़ेगा क्या चेंजेस करना पड़ेगा कौन बताएगा सर वो जो ग्रेटर देन है ना उसको लेस देन करना है ना कहाँ पर किसमें इंक्रीमेंट वाले हाँ सर वो लेस देन होना चाहिए हाँ सॉरी लेस देन ठीक है। एक तो ये चेंजेस हो गया दूसरा चेंजेस क्या करना सर यहाँ पे आई की जगह पे वो वैल्यू डालना पड़ेगा 10 डालना पड़ेगा
नहीं जो एन डालेंगे वही यूज होगा यहाँ पर, वो सेम ही यूज होने वाला है, चाहे तुम 5 डालो 4 डालो 3 डालो कुछ भी डालो, दो बार एग्जीक्यूट होगा, एक बार ये एग्जीक्यूट होगा फैक्टोरियल देगा, फिर एक बार ये एग्जीक्यूट होगा फिर से फैक्टोरियल देगा, ठीक है। आउटपुट सेम मिलेगा, जैसे तुमने समझो 5 डाला तो 5 के केस में आउटपुट सेम मिलेगा, यहाँ पर भी तुम्हें 120 आउटपुट मिलेगा, यहाँ पर भी 120 ही आउटपुट मिलेगा, मगर दोनों प्रोसेस तरीका अलग होगा, तो तुम्हें ये जो लूप है ना सी आउट के अंदर जो हमने लिखा है एट्रेशन, उसमें तुम्हें डिफरेंस पता चलेगा जब वैल्यू ऑफ आई चेंज होता रहेगा, ठीक है। मगर एक एक छोटा सा चेंजेस करना है, बताओ कौन सा चेंजेस। सब कुछ सही है, खाली जो एफ है ना एफ, हाँ सर, उसको हमें फिर से 1 असाइन करना पड़ेगा सेकेंड टाइम के लिए। नहीं समझ रहा मैं क्या बोल रहा हूं, मैं एग्जीक्यूट करके बता दो, समझेगा। सेव किया, ठीक है, कंपाइल, रन, मैंने डाला वैल्यू 3, ठीक है। अब जब फर्स्ट टाइम एग्जीक्यूट होगा तब तुम्हें 3 × 2 × 1, ओके, तो तुम्हें 6 तो मिल जाएगा, मगर जब सेकंड टाइम एग्जीक्यूट होगा देखो आउटपुट 36 मिल रहा, क्योंकि सर एफ का वैल्यू कंटिन्यू हो रहा है। हाँ परफेक्ट, क्योंकि एफ का वैल्यू कंटिन्यू हो रहा है, ओके। सो देखो ये हमारा डिक्रीमेंट वाला लूप है, जो तुम्हारा 3 to 1 है ना वो डिक्रीमेंट वाला लॉजिक है, और 1 2 3 जो है वो इंक्रीमेंट वाला लॉजिक, इंक्रीमेंट वाला। हाँ, तो यहाँ पर हमें एफ का जो वैल्यू है वो रीअसाइन करना पड़ेगा इंक्रीमेंट वाले में, जहां पर फिर से एफ इक्वल्स टू 1 लिखना पड़ेगा। डिक्लेरेशन तो पहले से है, डिक्लेयर तो करके रखा ही है ना हमने, डिक्लेरेशन देखो यहाँ पर है, डिक्लेयर करने की जरूरत नहीं है, हमें खाली बस उसको रीअसाइन करना है, एफ इक्वल्स टू 1 फिर से असाइन करना है, ताकि हमारा लॉजिक सही तरीके से वर्क करे, आउटपुट करेक्ट है, समझ गए, ठीक है। यस सर। इसको एग्जीक्यूट करते हैं, देयर इज नो एरर, कंपाइल करते हैं, आंसर डाला 3 आ गया, यस सर। सो आइट्रेशन, फर्स्ट टाइम में डिक्रीमेंट वाला लॉजिक है, सेकंड टाइम में इंक्रीमेंट वाला लॉजिक है, आउटपुट सेम है ना, खाली बस प्रोसेस अलग तरीके से हो रहा है। फर्स्ट वाले में 3 × 1 हो रहा है, फिर 3 × 2 हो रहा है, फर्स्ट वाले सेकंड वाले में 1 × 1 हो रहा है, फिर 1 × 2 हो रहा है, फिर 2 × 3, समझे, कोई कंफ्यूजन? नो सर, बहुत ही सिंपल है, ठीक है, कॉमन सेंस खाली यूज करने का, लॉजिक अपने आप आता है, और बेसिक चीज याद रखेगा हमेशा, बेसिक याद रखोगे तो चीजें याद रहेगी। एक बार ये प्रोग्राम को गो थ्रू करते हैं स्टेप बाय स्टेप अगेन। We were supposed to find the factorial of a given number. We have seen the logic that factorial is nothing but, for example, if the number is 5, then it is 5 × 4 × 3 × 2 × 1, or we can say 1 × 2 × 3 × 4 × 5, that is 120. We have seen two more examples of 3 and 10. Based on this example, we have written this program. In this program, we have created two variables, that is n for reading a number of which we are supposed to find the factorial, and I for our loop. Okay. Then we have created a variable of long type to store the factorial of a given. Okay. Of long type F to store the factorial of a given number. Then we are doing the input part. In the input part, we are reading the value of N, okay, of which we are supposed to find the factorial. After that, we are using the decrement logic, in which we are decrementing the value of n and we are multiplying it with f over here, you can see, and the decremented value is stored in our iteration variable, that is I. So our looping statement is for I equals to n, I greater than equal to 1, and I minus minus. With these statements, we are calculating the factorial, and we have seen in each iteration, what is the value of f? And finally, we are displaying the factorial of a given number outside the loop. Okay? Yahan tak clear hai? Then we have implemented the same logic. Okay, we have implemented the same program by reassigning the value of f to 1 and calculating the factorial with the help of increment. Okay, so in this case, we are just changing the loop for I equals to 1 to I less than equal to n and I plus plus. And the logic remains the same,
rest all things remains the same, statements are same, that is f equals to f into I. Iteration also remains the same, and finally factorial display part is also same. Only the changes are inside the structure of the loop. Okay, only the changes is inside the structure of this loop. That's it. Okay, clear है? एक बार सब लोग प्रोग्राम को अच्छे से ऊपर से लेकर नीचे तक गो थ्रू करो, ठीक है? अगर तुम्हें क्वेश्चन प्रोग्राम में अगर सॉरी एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन आया, ठीक है, तो उस केस में कोई एक ही लॉजिक तुमको बताना है, दोनों लॉजिक नहीं बता। ये हमारे अंडरस्टैंडिंग के लिए हमने दो लॉजिक यहाँ पे यूज किया, समझ गए? ठीक है, एग्जाम में कोई एक ही लॉजिक इनफ, मगर वो भी सही लिखो, ठीक है? चल एक बार गो थ्रू कर लो फ्रॉम टॉप टू बॉटम, ठीक है? दो मिनट में हम लोग मिलते हैं। ओके, गो थ्रू किया सबने? आई होप आप लोग अपने बुक में लिख रहे हो, ठीक है? नोट्स तो मैं दूंगा आप लोगों, उसका कोई टेंशन नहीं है, मगर आप लोग लिखोगे तो आपको चीजें समझेगी, ठीक है? आप लोग लिख रहे हो ना कि खाली बस नोट्स के भरोसे बैठे हो? लिख रहे हो सर। हाँ, लिखने की हैबिट रखो हमेशा, ठीक है? नोट्स आप थोड़ा स्लो कर रहे हो, पढ़ना पीसी पे भी टाइप करके सेव कर सकते हैं ना? क्या हो गया? ये कोड्स को ऐसे पीसी पे भी टाइप करके सेव कर सकते हैं ना? हाँ हाँ, बस क्वेश्चन। ओके, सो हमारा प्रोग्राम हो गया। अब देखते हैं कि और कौन सा छोटा सा प्रोग्राम कर सकते हैं हम, इजी वाला, ठीक है? सर कितना बजे तक लेक्चर है? जितने बजे तक आप लोग चाहो, टाइमिंग तो शायद 12:30 बजे तक लगे सर। 11:20 ना? 11:20? हाँ सर, 12:30 बजे तक सही है। 12:30 बजे तक तुम्हारा टाइमिंग, ठीक है? चलो हम लोग कंटिन्यू करते हैं, एक प्रोग्राम और करते हैं, फिर खत्म करते हैं, ठीक है? ओके सर, ठीक है सर। चलो ये भी मैं आप लोगों को शेयर कर दूंगा। वैसे शेयर करने की जरूरत नहीं है, ये वीडियो देखोगे तो आप लोगों को एक्सेल फाइल का तो एक्सप्लेनेशन दिख जाएगा ना, ठीक है? तो ये एक्सेल फाइल शेयर नहीं करता मैं आप लोगों के साथ, ओके? हाँ सर, चलो चल वरना ये एक्सेल फाइल का ना, जब मैं नोट्स बनाऊंगा ये प्रोग्राम में, तब इतना टेबल ये कॉपी पेस्ट करूंगा, ओके? चल नेक्स्ट प्रोग्राम देखते हैं। और बीच में से कौन सा कर सकते हैं, हमने फैक्टोरियल तो कर दिया, कौन सा इजी होगा आप लोग बताओ कौन सा सर? रेज टू फिफ्थ पैलिंड्रोम वोट करना चाहेगा सर? फिफ्थ वाला ओके, एक जन पैलिंड्रोम और किसी को
फिफ्थ वाला कंटिन्यू करें कि कोई और सजेशन? सेकंड वाला फिफ्थ वाला फिफ्थ ठीक है चलो मैक्सिमम लोग फिफ्थ वाला बोल रहे हैं बाकी लोग तो कोई बोल ही नहीं रहा तो हम लोग फिफ्थ वाला स्टार्ट करते ठीक है वी आर सपोज टू फाइंड ए रेज टू बी वाई ओके चलो शुरू करते हैं So we are supposed to create a program. Program to calculate A raised to B. Okay. For example, A is suppose 5 and B is suppose 2. Then we will get 5 raised to 2 equals to 25. Yes, sir. Okay. Fine. So ये हमारा logic है. I mean ये हमें find out करना है. चलो फिर शुरू करते हैं. Hash include. बोलो. Hash include iostream dot iostream dot h dot h hash include con io dot h con void main parenthesis braces open braces close clear screen clr scr function get cs and get cs function तो ये हमारा बेसिक पार्ट हो गया अब यहां पर भी नोटिस करो तो आंसर तुम्हारा बड़ा होगा है ना क्योंकि अगर समझो हमने बी का वैल्यू 3 दिया तो उस केस में 5:3 125 हो जाएगा है ना राइट सो यहां पर भी तुम नोटिस करो तो हमें वैल्यू जो स्टोर कर रहा है रिजल्ट उसको बढ़ा लेना पड़ेगा समझ रहे हो ना हाँ सर ठीक है सो यहाँ पर भी जो हमारा स्टोरिंग वाला पार्ट होगा लॉग में होगा इनपुट तुम इंट में ले सकते सो ए बी हमारा इनपुट हो गया ठीक है अब आई की जरूरत है कि नहीं पता नहीं मगर हम लोग आई डिक्लेयर करके रखते हैं आइटरेशन के ठीक है अब लॉन्ग हमें रेस टू आर चलो आर के अंदर हम लोग जो रेस टू वाला है वो स्टोर करें ठीक है देन वी आर सपोज टू रीड द इनपुट So enter value of a ठीक है या फिर एक साथ में ले लेते हैं a and b मगर a and b से क्या समझेगा कि हमें क्या करना है for a raised to b ठीक है तो अभी समझेगा ब्रैकेट में हमने लिख दिया ठीक है a raised to b के लिए हमें a और b की वैल्यू एंटर कर ठीक है यस सर सो अब हम लोग लिखेंगे सीन ए सीन बी ठीक है इनपुट हो गया नाउ वी आर सपोज टू डिराइव द लॉजिक ठीक है अब बताओ लॉजिक कैसे डिराइव करें हमें ए रेस टू बी कैलकुलेट करना है सेव कर देता प्रोग्राम जितना हमने किया उतना एफ आई ए सी डैश ए रेस टू बी ए आर ठीक है चलो बताओ सर इसमें नंबर्स टाइम रिपीट होएगा ना नंबर्स जैसे जितना रेस टू लिया उतने बार वही नंबर एन नंबर रिपीट होगा हाँ वही नंबर रिपीट होगा रिपीट करके मुझे क्या करने का मल्टीप्लाई करना है ना यस सर मल्टीप्लाई किससे करना है चलो मैं आर से मल्टीप्लाई करता हूँ तो यहाँ पर फिर से आर का इनिशियल वैल्यू 1 जैसा हमने फैक्टोरियल के लिए किया था ठीक है यहाँ पर इनिशियल वैल्यू क्यों देते हैं ताकि गार्बेज ना रहे ठीक है नॉर्मली जब हम लोग कोई भी वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं तो गार्बेज वैल्यू देते जब भी हम लोग कोई भी वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं तो उसमें गार्बेज वैल्यू रहता है क्योंकि कोई भी वेरिएबल मेमोरी लोकेशन को रिप्रेजेंट करता है आई होप आप लोगों को याद होगा जो हमारा डिक्लेरेशन वाला पार्ट वेरिएबल याद है हाँ हाँ सर तो कोई भी वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं तब वो एक मेमोरी लोकेशन को रिप्रेजेंट करता है और वो मेमोरी लोकेशन में कोई ना कोई वैल्यू होता है गार्बेज
ठीक है, तो इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, एक इनिशियल वैल्यू दे देते हैं जहां पर भी हमें गार्बेज नहीं चाहिए। तो यहाँ इस केस में हमें गार्बेज नहीं चाहिए आर इक्वल्स टू 1। अब तुम क्वेश्चन करोगे कि हमने ए बी और आई के लिए क्यों नहीं लिखा इनिशियल वैल्यू, क्योंकि यहाँ पर हम वैल्यू चेंज कर रहे हैं, यहाँ पर हम लोग रीड कर रहे हैं, ठीक है, तो ऑटोमेटिकली गार्बेज वैल्यू ओवरराइट हो जाएगा। ओके, यहाँ पर गार्बेज वैल्यू ओवरराइट हो जाएगा, तो इसीलिए यहाँ पर ए फॉर लूप से होगा ना, जरूरत नहीं, समझ गए, ये सर फॉर लूप से होगा। चलो आप बताओ, लॉजिक बताओ क्या होगा। कॉल क्यों कर रही है, वो बोल रही है सर। हाँ बताओ लॉजिक। बोलो क्या लिखो इसके अंदर। फॉर सर आई इक्वल टू ए, ठीक है, आई इक्वल्स टू ए सेमीकोलन, बी इज ग्रेटर देन इक्वल टू वन, नहीं सर बी इज ग्रेटर देन इक्वल टू वन करके बी माइनस माइनस कर सकते, ठीक है, चलो ट्राई करते हैं, बी ग्रेटर देन इक्वल टू वन सेमीकोलन एंड बी माइनस माइनस, तुम ये बोल रहे हो। हाँ सर, अभी सर आर इज इक्वल टू आर इनटू आई, आर इनटू आई, तो बी का किधर यूज हुआ, हाँ आई, तो तुम्हारा ए जो इनिशियल वैल्यू है वही तुम्हारा तीन जितनी बार बी है उतनी बार मल्टीप्लाई होगा। हाँ समझा, समझा कि नहीं समझा, अच्छा ठीक है, नहीं सर ठीक है, रुक जाओ हम लोग डिस्प्ले करते हैं, फिर हम लोग स्टेप बाय स्टेप वैल्यू प्रिंट करेंगे तो समझेगा। ए रेस टू बी इज आर, ओके इसको करते हैं हम लोग सेव, करते हैं कंपाइल, फिर करते हैं रन, हमने डाला 5, रेस टू में डाला 2, आंसर आ गया 25, मगर यहाँ पर 0 हो गया तो 0 नहीं चाहिए था, हमने रेस टू 2 चाहिए था, तो हमें बी को कहीं ना कहीं स्टोर करके रखना पड़ेगा, टेम्पररी वेरिएबल, वो हम लोग समझते हैं कैसे स्टोर करना है। पहले 25 तो आंसर आ गया, ये समझा कैसे आया, अब देखते यहाँ पर हमने क्या किया, देखो यहाँ पर हमने इनिशियल आई का वैल्यू ए सेट कर दिया है, ए क्या था 5 था, ठीक है, फॉर एग्जांपल हमारा ए का वैल्यू है 5, ओके, और बी का वैल्यू है 2, सो बेसिकली हमें क्या करना है, हमें 5 को ही 5 से 2 बार मल्टीप्लाई करना, राइट, हाँ सर, है ना, तो यहाँ पर 2 बार मल्टीप्लाई करने के लिए हम लोग यूज करेंगे बी का हेल्प लेंगे, क्योंकि बी में 2 है ना, ठीक है, सो बी का वैल्यू जब तक 1 है तब तक 5 को ही, जो आई है ना हमारा जिसके अंदर हमने ए स्टोर किया है, ठीक है, तो आई का ही वैल्यू को हम लोग आर से मल्टीप्लाई करेंगे, आई को डिक्रीमेंट करने की जरूरत नहीं है, डिक्रीमेंट हमारा ये जो बी है वो होगा, समझे, समझो हमने यहां पर लिया होता 3 मान लो, ठीक है, तो उस केस में क्या होता, बी 3 बार एग्जीक्यूट होता, क्योंकि b greater than equal to 1 है, b minus minus, b greater than equal to 1 है, b minus minus, b greater than equal to 1 है, पहले 3 होता, 2 होता, 1 होता, और तीनों बार क्या होता, i का वैल्यू जो a है, that is 5, वो r के साथ मल्टीप्लाई होता, 5 into 5 into 5, हम लोग प्रिंट करके देखते हैं ना, तो समझेगा, लूप के अंदर हम लोग क्या प्रिंट कर रहे हैं, r, ठीक है, हम चलो दोनों प्रिंट करके देखते हैं, r into आई
और आ इक्वल। ओके अब देखते हैं, देयर इज नो एरर, स्टेटमेंट मिसिंग। F2 सेव कंपाइल रन 5 एंड 3 स्लैश एंड यूज़ करते हैं। तब तक किसी के पास और कोई सॉल्यूशन है? 5 3 देखो क्या हो रहा है, पहले 5 × 5 हुआ बराबर, ठीक है, फिर 5 × 5 का जो रिजल्ट था वो आर में स्टोर हुआ था। ओके यस सर। फिर वो सर 5 × 5 अभी तुम यहां पर देखोगे तो थोड़ा अजीब दिख रहा है, रुको यहां पर कुछ तो डिस्प्ले में मैंने गड़बड़ किया है। 5 × 5 सर, ऑपरेशन से पहले आपको एक आर का स्टेटमेंट डालना पड़ेगा और ऑपरेशन के बाद आपको एक आर का डालना पड़ेगा। हाँ यहां पर मैंने ये नहीं लिखा आर इंटू आई, मैंने फिर से आर ही लिख दिया था। अब सही है, ठीक है, तो फर्स्ट टाइम जब आइट्रेशन हो रहा है तब क्या हो रहा है, 5 × 5। ओके 5 × 5 का जो आउटपुट है वो आ गया। फिर सेकेंड टाइम आइटेशन हो रहा है तो इंटू 5, जो फर्स्ट टाइम में रिजल्ट आया था उससे इंटू 5 हो रहा है तो 125। फिर थर्ड टाइम जब आइटेशन हो रहा है तो देखो आइटेशन में आउटपुट ज्यादा आ रहा है मगर हमारा कंडीशन फॉल्स हो गया इसलिए हमारा रिजल्ट 125 पे स्टॉप हो जाए, समझा। एग्जीक्यूट 3 टाइम होगा अगर हमारा रिजल्ट 125 पे स्टॉप हो जाएगा क्योंकि इनटू वो डिक्रीमेंट जब होगा 0 हो जाएगा ना बी का वैल्यू। कंफ्यूजन हो रहा है क्या? यस सर। ठीक है कोई और लॉजिक सिंपल वाला चलो ट्राई करते हैं, किसी के पास कोई और लॉजिक है? एनीवन? पहले पहली बार तो बी को किसी टेम्पररी वेरिएबल में स्टोर कर दिया ताकि हमारा रिजल्ट सही है, तो टेम्पररी बी टी बी इक्वल्स टू बी और यहाँ पर बी को डिक्लेयर कर देते हैं, यहाँ पर हम टी बी यूज करते हैं। ठीक है 5 × 4 = 625 ये सही आ रहा है, अब आउटपुट सही आ रहा है मगर लॉजिक हमें समझना है यहाँ पर क्या हो रहा है। ये समझ रहा है कि इसमें कुछ कंफ्यूजन है? मेरे ख्याल से इजी है कि नहीं समझ रहा? एक्सेल से समझते हैं। यस एक्सेल से समझेगा ऐसे, ठीक है। सो हम ये सेम चीज कॉपी पेस्ट कर लेते हैं ताकि हमारा टाइम बच जाए। ओके सो वेरिएबल्स कौन कौन से हैं हमारे पास? ओके इनिशियली हमारे पास एक वेरिएबल है आर जिसका वैल्यू 1 है, ठीक है, यहाँ पर ए और बी 2 यूज हो रहा है तो ए का समझो वैल्यू 5 है, ओके और बी का वैल्यू समझो मेरे पास 4। लूप में क्या हो रहा है? आई इक्वल्स टू टू, लूप में हमारा इनिशियलाइजेशन है, आई का वैल्यू क्या सेट हो जाएगा? आई इक्वल्स टू ए दैट इज 5, ठीक है, आई का वैल्यू 5 सेट हो जाएगा, याद रख क्लियर है, ठीक है, जो ये स्टेटमेंट है ना फॉर के अंदर ये जो लिखा है ना हमने ये आई इक्वल्स टू ए, ठीक है, उसके वजह से क्या हो जाएगा, आई का वैल्यू सेट हो जाएगा 5, समझा।
ठीक है। अब यहां पर हमने थोड़ा सा ट्विस्ट ये किया है कि हमने आई को इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट नहीं किया है, हमने बी को इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट किया। उसका रीजन बहुत ही सिंपल है, क्योंकि हमें आई बी टाइम्स एग्जीक्यूट करना है, इसीलिए। ठीक है, एक जन ने एक और सोल्यूशन दिया है जिसके अंदर आई को इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट कर सकते हैं। पहले ये समझ लेते हैं, फिर वो अलग भी समझ लेंगे, वो इजीली समझ में आ जाएगा, कुछ ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। मल्टीपल सोल्यूशन हमें देखना है वैसे। ठीक है, अब हमने क्या किया है कि बी को कंपेयर किया है ग्रेटर देन इक्वल टू वन है कि नहीं, और बी को ही हम करेंगे डिक्रीमेंट। ठीक है, एंड बेस्ड ऑन दिस वी आर कैलकुलेटिंग, जब फर्स्ट टाइम लूप एग्जीक्यूट होगा, ठीक है, लूप जब फर्स्ट टाइम एग्जीक्यूट होगा तब हमें मिलेगा R इक्वल्स टू R इंटू आई। ठीक है, I का वैल्यू क्या है, 5। ओके, और हम यहाँ पर कैलकुलेट करते हैं, R इक्वल्स टू R का इनिशियल वैल्यू 1 था, तो ये हो जाएगा 1 इंटू 5। ठीक है, सो हमें R का वैल्यू यहाँ पर मिलेगा 5। क्लियर? ठीक है, यहाँ पर I का वैल्यू चेंज नहीं होगा, यहाँ पर वैल्यू चेंज होगा B का, that is B will become 3। समझे? Yes sir, yes sir। ठीक है, तो B का value हो जाएगा 3। अब ये same logic second time जब execute होगा तो use होगा। ठीक है, R into I रहने वाला है, I का value तो change हुआ नहीं है, I तो 5 रहेगा। ठीक है, मगर इटरेशन में 5 इंटू 5 हो जाएगा। क्यों? क्योंकि R का वैल्यू 5 हो गया था ना यहाँ पर, तो यहाँ पर क्या आंसर मिलेगा, 25। क्लियर? और B का वैल्यू क्या हो जाएगा, 2। ठीक है, यस सर, समझा। हाँ, अब थर्ड टाइम जब सर आप समझ गए, नहीं फिर भी पूरा कंटिन्यू खत्म कर देते हैं ना, इसको चार बार एग्जीक्यूट होने वाला है, का वैल्यू 4 है इसीलिए। ठीक है, अब यहां पर जब ये एग्जीक्यूट होगा तब ये हो जाएगा 25 इंटू 5, दैट इज 125। बराबर, और B का वैल्यू क्या हो जाएगा, 1। ठीक है, अब जब B का वैल्यू 1 हो जाएगा तो एक बार और एग्जीक्यूट होगा ना लूप, क्योंकि यहां पर हमने कंडीशन में क्या दिया है, ग्रेटर देन इक्वल टू 1। बराबर है ना? So, जब एक बार और एग्जीक्यूट होगा लूप तब हमारा हो जाएगा 125 इंटू 5, दैट इज 625। और यहाँ पर फिर बी का वैल्यू हो जाएगा 0। अब जब 0 हो जाएगा तब ये एग्जीक्यूट नहीं होगा और ये हमारा आर का फाइनल वैल्यू, दैट इज 625। समझा अभी? यस सर, अभी काफी सिंपल। ठीक है, अब एक और सोल्यूशन एक जन ने भेजा है, हम वो वाला सोल्यूशन भी। सर ये क्या है? वो शायद मैं मिनिमाइज मैक्सिमाइज कर रहा हूँ ना, तो उसके जैसे हो रहा है। ठीक है, ओके, एक और सॉल्यूशन जो आया है वो कुछ इस तरीके से, आई विल जस्ट कॉपी पेस्ट दिस फर्स्ट। I equals to 1, ठीक है, I less than equal to B and I plus plus, R equals to R into A। ठीक है, यहां पर मुझे फिर से R का वैल्यू रीअसाइन करना पड़ेगा 1। ठीक है, याद है रीजन क्यों रीअसाइन करना पड़ेगा, ताकि ये सेम वैल्यू रिपीट ना हो जाए, मतलब ये सेम वैल्यू जो यहाँ पर R का वैल्यू था, ठीक है, वो सेम वैल्यू यूज करके आगे कैलकुलेशन ना हो, जैसा हमने फैक्ट में किया था, फैक्टोरियल में, याद है? यस सर। ठीक है, सो अभी सेकंड वाला लॉजिक समझो। सेकंड वाले में हम क्या कर रहे हैं, तो यहाँ पर टीबी की जरूरत नहीं है, यहाँ पर बी से काम हो जाएगा, मगर ठीक है, टीबी में स्टोर करके रखा है, वो यूज कर लेते। तो देखो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, I इक्वल टू 1, I को कंपेयर कर रहे हैं लेस देन इक्वल टू B और I को इंक्रीमेंट कर रहे हैं और R को A से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तरीका सेम है, ठीक है, यहाँ पर हम लोग I को यूज कर रहे हैं, तो ये क्या होगा कि B टाइम्स, जितनी बार B रहेगा
उतनी बार आर को ए से मल्टीप्लाई करेगा वो, सिंपल है। ठीक है, एग्जीक्यूट करते हैं। सेव किया, एग्जीक्यूट किया, 5:3। ठीक है, तो 125 5:3, यहां पर 1 ही आया। क्यों? कुछ गड़बड़ किया हमने सर? यहाँ पर पहले एंडल यूज कर लेते हैं। ठीक है, सेव, एरर नहीं है। 5:3, फर्स्ट टाइम में 125 आ रहा है, सेकंड टाइम में 1 ही आ रहा है। क्यों, क्या गड़बड़ कर रहे हैं हम लोग? सर बी का वैल्यू पहले लूप में डिक्रीमेंट होता है ना, तो उसके वजह से कुछ गड़बड़ हुआ क्या? नहीं, डिक्रीमेंट होगा। ठीक है, यहाँ पर आई प्लस 1 तो हमने लिया है, फिर 1 इज लेस देन इक्वल टू 3। हाँ, बी का वैल्यू 0 हो गया ना, तो यहाँ पर टी भी यूज करना पड़ेगा, बराबर। ठीक है, समझा ना? हाँ सर, समझ गया। ठीक है, अगर मैं उल्टा कर दू ना तो क्लियर हो जाएगा चीज, रुक जाओ, वो टीबी से थोड़ा कंफ्यूजन होगा। इसको मैं ना नीचे कट पेस्ट कर दूंगा। ये ठीक है, अब मेरे ख्याल से चीजें सही वक्त करेंगे, यहाँ पर बी से काम हो जाएगा। सो कंपाइल, एरर 5:3, एंड एल यूज करना भूल गया। ओके, तो देखो ये हमारा पहला लॉ लॉजिक है जिसके अंदर i इक्वल्स टू 1, i लेस देन इक्वल टू b, और i प्लस प्लस वाला लॉजिक यूज किया है जिसके अंदर r इक्वल्स टू r इनटू a किया है। ठीक है, और जो सेकंड वाला लॉजिक है जिसके अंदर 5:3 जिसके अंदर हमने b को डिक्रीमेंट किया है और r इक्वल्स टू r इनटू i किया है। देखो ठीक है, तो तुमको जो लॉजिक कन्वीनियंट फील होता है आप यूज कर सकते हो। मुझे पहला वाला लॉजिक ज्यादा थोड़ा इजी लग रहा है, ठीक है, क्योंकि उसके अंदर आई को यूज कर रहे हैं बराबर से और आर को ए से डिक्रीमेंट कर रहे हैं, क्योंकि सेकंड वाले में ना लॉजिक सही है मगर मिस्टेक होने के चांस इसके अंदर, जो है सेकंड वाला सोल्यूशन है ना उसका। ठीक है, सो आपको जैसा जो भी कन्वीनियंट फील होता है वो आप सोल्यूशन यूज कर सकते हैं। ये सही, ये सोल्यूशन समझा, ये वाला? यस सर। एक्सेल से समझा दो फटाफट, 2 मिनट लगेगा। रुक जाओ, सेकंड वाला लॉजिक जो हमने अप्लाई किया है वो वाला भी एक्सेल से फटाफट समझ लेते हैं। ठीक है, इनिशियली आर का वैल्यू 1 है, ए 5 है, बी में यहाँ पर चलो 4 ही रहने देते हैं। लूप के अंदर आई इक्वल्स टू 1 यूज किया है हमने, ठीक है, फिर i इक्वल्स टू 1 यूज किया है, यहाँ पर इसकी जरूरत नहीं है। कंडीशन में हमारा i लेस देन इक्वल टू d है, ओके, तो कंडीशन बेसिकली क्या हो जाएगा, i लेस देन इक्वल टू b, सर i प्लस प्लस, हाँ, और यहाँ पर हमारा इंक्रीमेंट में आएगा i प्लस। ठीक है, सो b हमारा 4 है ना, तो अगर बेसिकली देखा जाए तो ये हमारा स्टेटमेंट हो जाएगा आई लेस देन इक्वल टू 4, इंटरनली ऐसा होगा, राइट, हमने स्टेटमेंट ऐसा लिया, समझा ना? ठीक है, दिस इज इक्विवेलेंट टू दिस, ओके, जो जब फर्स्ट टाइम एग्जीक्यूट होगा तो हमने स्टेटमेंट में लिखा है आर इक्वल टू आर इंटू ए, ओके, सो ये सेम चीज रिपीट होगी नीचे भी। सो जब फर्स्ट टाइम एग्जीक्यूट होगा तभी हो जाएगा 1:5, दैट इज 5, और i का वैल्यू यहाँ पर चेंज हो जाएगा, i विल बिकम 2, राइट, है ना, सही कि नहीं? यस सर, समझ गया। ओके, सो
नेक्स्ट टाइम जब एग्जीक्यूट होगा तो आर इंटू ए फाइव इंटू फाइव 25 आ जाएगा, आई विल बिकम 3. जब थर्ड टाइम एग्जीक्यूट होगा आर इंटू ए आर विल बिकम 4. 4 से 4 के लिए एग्जीक्यूट होगा क्योंकि लेस देन इक्वल टू 4 है, बराबर. फिर हो जाएगा आर इंटू ए डेट इज 125 इंटू 5 डेट इज 625, आई विल बिकम 5. तो इस टाइम एग्जीक्यूट नहीं होगा, ये हमारा हो जाएगा फॉल्स. तो रेड में कर दिया, ये फॉल्स हो गया. यहां तक तुम्हारा एग्जीक्यूट होगा, ये तुम्हारा फाइनल आउटपुट आ जाएगा, दिस विल बी अवर ग्रीन. ये हमारा आउटपुट आएगा. सेम लॉजिक यहाँ पर भी यूज हो रहा है. जब ये जीरो हो जाएगा तब ये रेड हो जाएगा, ये एग्जीक्यूट नहीं होने वाला, और यही हमारा सेम फाइनल आउटपुट रहेगा यहाँ पर. यस सर, फर्स्ट वाला थोड़ा अच्छा समझ रहा है अभी. तो हमारे पास दो सोल्यूशन है, दोनों में से कोई एक सोल्यूशन एग्जाम में लिखना है और दोनों इजी सोल्यूशन है. दोनों का लॉजिक देखो तो बहुत काफी सिंपल है. तुम्हारे ऊपर है कि तुमको कौन सा समझ में आया. क्लियर? yes, ठीक है. एक बार फिर से गो थ्रू करते हैं क्वेश्चन को, प्रोग्राम को. ये प्रोग्राम में हमें क्या करना था, हमें ए रेज टू बी कैलकुलेट करना था. ठीक है, वी वर सपोज टू कैलकुलेट ए रेज टू बी. फॉर एग्जाम्पल ए अगर 5 है, बी 2 है, तो 5 रेज टू 2 25 हमें आउटपुट चाहिए था. सो हमने यहाँ पर कुछ वेरिएबल्स डिक्लेयर किया है जिसके अंदर ए बी टी ए टी बी इसीलिए डिक्लेयर किया है ताकि ये जो सेकेंड वाला लॉजिक है जिसमें बी का वैल्यू जीरो हो जा रहा है वो जीरो को ओवरकम करने के लिए. हाँ आसिम पूछो, क्या पूछना है? आसिम कुछ पूछना है? टी बी डिक्लेयर करने का रीजन ये था ताकि हम लोग टेम्पररी बेसिस पर बी का वैल्यू स्टोर कर सके, ताकि यहाँ पर हम लोग मैसेज में ए रेज टू बी डिस्प्ले कर सके जो हमारा सेकेंड लॉजिक है उसके लिए, क्योंकि सेकेंड लॉजिक में हमारा बी का वैल्यू जीरो हो जा रहा है. ओके, बाकी अगर तुम फर्स्ट लॉजिक के हिसाब से जाओ तो टीबी की जरूरत नहीं है. समझा? फिर हमने आई यूज किया है आइटरेशन के लिए, आर यूज किया है ताकि हम लोग वो रिजल्ट जो है वो स्टोर कर सके. फिर हमने वैल्यू स्टोर वैल्यू रीड किया है ए एंड बी का विद द हेल्प ऑफ दिस टू लाइंस. ओके, देन फाइनली वी आर लुकिंग एट द फर्स्ट सोल्यूशन, दिस इज अवर सोल्यूशन 1. ठीक है, इन दिस सोल्यूशन 1 वी आर यूजिंग आई इक्वल टू 1, आई लेस देन इक्वल टू बी, आई प्लस प्लस. वी आर कैलकुलेटिंग आर इक्वल टू आर इन टू ए, एंड फाइनली आउटसाइड द लूप we are displaying the message a raised to b is r. okay, and then this is our second solution. solution 2, in this solution we are reassigning the value of r to 1 and we are using I equals to a, and we are decrementing the value of b, and based upon the value of b decrementation we are calculating the value of r. r equals to r into, we can write a also over here. It will work in the same way, right? है ना? I के जगह पर तो मैं भी लिख सकता हूँ. हाँ सर, दोनों equal to ही है. time को फर्क नहीं पड़ेगा, same रहेगा. मैं A लिखता हूँ ताकि थोड़ा relationship समझ में आए. ठीक है? So ये initialization तो वैसे भी एक बार execute होगा. तो अगर तुम logically सोचो तो इसके अंदर कुछ जरूरत ही नहीं है. अगर तुम I equals to 1 भी लिख दो तो भी ये execute करेगा, है ना? अगर a लिखा है हमने और i इक्वल टू 1 लिखा है तो भी एग्जीक्यूट करेगा. अगर मैं ये हटाई दू, क्या हम हटा सकते हैं? अगर ये हटाई दू तो क्या एग्जीक्यूट होगा ये? नो सर. एरर तो नहीं आया, कंपाइल करके देखते हैं. ओके, हम इनपुट डालते हैं 5. ये क्या हो गया? 5 and 3 आ गया ना आंसर, है ना? सर देखो, सेकंड वाले में हमने हमने इनिशियलाइजेशन की जरूरत ही नहीं है टेक्निकली देखा जाए, है ना? थोड़ा नया सीखा हमने इस बार कि इनिशियलाइजेशन की जरूरत ही नहीं है. बिना इनिशियलाइजेशन का तुम्हारा प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो गया. सो इन शॉर्ट हम लोग इनिशियलाइजेशन स्किप कर सकते हैं. थोड़ा ट्रिकी हो गया ये, ठीक है? जनरली ऐसा करना नहीं रहता, मगर एक थोड़ा नया हमने देख लिया. ओके, सजेशन ये रहेगा कि जब एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन आएगा, एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन आएगा ना, तो ये जो फर्स्ट सोल्यूशन है ना वो वाला लिखना, ठीक है? सेकंड वाला मत, सेकंड वाला हमने कुछ नया इम्प्लीमेंट किया है तो थोड़ा सा उसको इग्नोर करना तो बेटर है, वरना जो भी एग्जामिनर है वो अगर क्वेश्चन पेपर चेक करेगा, आंसर चेक करेगा, तो उसको समझेगा नहीं, लगेगा कि तुमने कुछ मिस्टेक किया, ठीक है? क्योंकि ये सारे एग्जामिनर टेक्निकली इतना साउंड नहीं है, ठीक है? ये फैक्ट. ओके, ठीक है, समझा? यस सर. ठीक है, तो
तो हमारा ये प्रोग्राम भी हो गया है। किसी को कुछ डाउट है यहाँ तक जो अभी हमने सीखा है आज? नो सर, सब क्लियर। ठीक है, काफी सिंपल सा था। हमने लूप स्टार्ट किया है, फॉर लूप। ठीक है, फॉर लूप के एग्जांपल्स देखे हमने, दो क्वेश्चंस भी हमारा हो गया और काफी सारी चीजें हमने समझ भी ली। आइट्रेशन क्या होता है, रिपीटेशन क्या होता है, इंक्रीमेंट कैसे करते हैं, डिक्रीमेंट कैसे करते हैं। ठीक है, फैक्टोरियल का प्रोग्राम देख लिया हमने, प्लस ये जो रेज टू वाला है ये भी प्रोग्राम देख लिया। तुम लोगों का असाइनमेंट ये होगा कि जरा ट्राई करना कि ये सब का सोल्यूशन कैसे मिलेगा। ठीक है, ताकि जब हम लोग नेक्स्ट टाइम आए तो आप सब लोग थोड़ा सोल्यूशन लेकर आएंगे तो सॉल्व करने में और मजा आए। ठीक है, तो यहाँ पर से हमने दो क्वेश्चन तो कर दिया, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ एंड क्वेश्चन नंबर थर्ड, फोर्थ सेकेंड एंड फर्स्ट। ठीक है, ये थर्ड जो है यानी सिक्स, ये भी हम लोग कोशिश करेंगे करने का। ठीक है, सब सेम ही होगा ना, वही मेथड है। हाँ, मेथड फंडा एक ही जैसा वर्क करेगा, लॉजिक बेसिक वही रहेगा। ठीक है, ये जब हो जाएगा ना तो बाकी ये वाला प्रोग्राम भी तुमको खत्म करना है, ये जो हमने यहाँ पर देखा है ना। अच्छा, हमने ये किया ही नहीं था ना एल्गोरिदम में, हाइड्रेशन नहीं किया था। ठीक है, चलो कोई बात नहीं। सो हम ये जो हाइड्रेशन वाला प्रोग्राम है जितना है, ये सब चार प्रोग्राम और है, इसका सोल्यूशन लेकर आना, तो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो अभी के लिए पैकअप करते हैं। यस सर, किसी को कुछ क्वेश्चन है तो पूछ सकता है। ठीक है, एक बार पढ़ लेना, थोड़ा क्वेश्चन रहेगा तो पूछ लेना नेक्स्ट लेक्चर। ठीक है, चलो फिर, बाय सर, टेक केयर, बाय सर, हैव अ नाइस डे।